अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं सब। आई होप सब ठीक होंगे, खुश होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी सब ठीक हैं, खैरियत से हैं। और ये मैंने सोनाशी का एयर फ्रायर लिया और उसकी मैं अनबॉक्सिंग करने लगी हूँ। ये एयर फ्रायर मुझे 100 का मिल गया है और ये इसका कैटलॉग पेपर है। और ये एयर फ्रायर के इनसाइड जो डिश रखी जाती है ये वो है। और ये हम ओपन करने लगे हैं। इसकी पैकिंग बड़े अच्छे से की हुई थी इन्होंने। और इसको अच्छे से कवर भी किया हुआ था। दो बटन दिए हुए हैं, ये एक टाइमर के लिए और एक इसका टेम्परेचर कंट्रोल करने के लिए। ये हैंडल से पकड़ के आप इसे ओपन कर सकते हैं। और ये इनसाइड से ऐसे है। जिस डिश में हमने जो भी रेडी करना है वो इस डिश में ऐड करना है। और ये साथ में इसकी प्लेट को हमने ऐड करना है लगा के। और इस पे आप पेपर लगा के आप कुछ भी रेडी कर सकते हैं, फ़िश, चिकन फ्राइज़, कबाब, एनीथिंग। ये देखें दोनों बटन, ये टाइमर है 60 मिनट्स तक है और साथ में ये टेम्परेचर दिया हुआ है 200 C। और साथ में ये हर चीज़ का टाइम मेंशन है, आप इस टाइम के हिसाब से सब चीज़ें मैनेज कर सकते हैं। चिकन हो गया, फ़िश हो गया और स्टिक्स हो गई और फ्राइज़ हो गए और वेजीज़ हो जाती हैं। इस तरह करके आप इसके अकॉर्डिंग आप सब चीज़ें रेडी कर सकते हैं एयर फ्रायर में विदाउट ऑयल। इसमें टाइम और टेम्परेचर दोनों दिए गए हैं। और ये हीट निकलने का है। और इसकी कैपेसिटी है 4 लीटर और नॉन स्टिक है। और नॉब से आप कंट्रोल कर सकते हैं। और इसकी अलग से बास्केट है और हीट प्रोटेक्शन है। और ये अरेबिक में भी है। बताइएगा वीडियो कैसी लगी। अल्लाह हाफिज़।